हेलो गाइस, सारा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं रणधीर सिंह और आपके लिए एक ऐसी आयुर्वेदिक औषधि लेकर आए हैं जो कि मानव शरीर के लिए बहुत उत्तम गुणकारी औषधि है। इस औषधि का नाम जो है पान के पत्ते एक आयुर्वेदिक औषधि के रूप में मानव शरीर के लिए बहुत विख्यात, बहुत पुरानी आयुर्वेदिक औषधि है। पान के पत्तों का इस्तेमाल पुराने समय से बुखार, सर्दी, सीने में जकड़न और सांस संबंधी समस्याओं से निजात दिलाने में किया जाता है। और जिन्हें सांस की समस्या है तो वो लोग पान के पत्ते के साथ लौंग पानी में उबालकर अच्छी तरीक़ा से पीस लें। इससे उन्हें काफ़ी हद तक आराम मिलेगा। डायबिटीज़ रोगी भी खा सकते हैं पान के पत्तों से तैयार, यानी पीने से ब्लड प्रेशर, शुगर कंट्रोल में बहुत मेंटेन रखता है, जिससे डायबिटीज़ में होने वाली परेशानियों से बहुत राहत मिलती है। सर्दी जुकाम में देगा बहुत आराम। पान के पत्तों में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण पाए जाते हैं जो कि गले की सूजन और इन्फेक्शन में राहत देते हैं। गले में बलगम हो या कफ बहुत ज़्यादा जम गई हो तो पान के पत्ते का पानी पीने से राहत मिलती है। ये गले की खराश और कफ पर बहुत असरकारी आयुर्वेदिक औषधि है। कैंसर से जो भी बचाव है, पान के अर्क में कैंसर से होने से बचने वाले जो गुण होते हैं, एंटी कैंसर तत्व ट्यूमर सेल्स को बढ़ाने से रोकते हैं और जिसकी वजह से कैंसर वाली कोशिकाओं शरीर में बढ़ नहीं सकती हैं। और कैंसर के लक्षणों से लड़ने के लिए पान का पत्ता घरेलू उपचार में बहुत कारगर औषधि है। वजन कम करने के लिए इस्तेमाल करें। पान के पत्तों के शरीर में ऑक्सीडेशन प्रक्रिया को बढ़ावा देने का काम करता है, जिससे वजन को कंट्रोल करने में सहायता मिलती है। यह भूख को प्रभावित किए बिना वजन को संतुलन में रखता है और बहुत अच्छी आयुर्वेदिक औषधि है। ओरल हेल्थ को बेहतर बनाता है। पान के पत्ते को नियमित रूप से सेवन करने से बैक्टीरिया के कारण दांतों को जो होने वाली नुकसान को ठीक किया जा सकता है। साथ ही पान के पत्ते मुंह के संक्रमण, अल्सर और बदबू से भी राहत देने का कार्य करता है। घाव को भी ठीक करता है। पान के पत्ते जले हुए स्थान पर पान के पत्तों की पीसकर बनाया गया लेप लगाकर कुछ देर छोड़ दें, फिर इसे साफ करके इसमें शहद लगाने से लाभ मिलता है और त्वचा जल्दी से ठीक हो जाती है। और हमारे इस आयुर्वेदिक चैनल के माध्यम से हम आप लोगों तक इस सारा यूट्यूब चैनल के माध्यम से आयुर्वेदिक औषधि का लाभ पहुंचाने का हम कार्य कर रहे हैं। और इस वीडियो को इतना फैलाओ कि लोग जागरूक हों और मानव शरीर के लिए अति उत्तम आयुर्वेदिक औषधि का लाभ लेते रहें। आपके जीवन में आपके परिवार को, आपके पड़ोसियों को भी इस आयुर्वेदिक औषधि का लाभ मिलता रहेगा और आपके परिवार में हर्ष उल्लास के साथ आपका जीवन यापन व्यतीत होता रहेगा। और हम इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों से अपील करते हैं कि जो कि
इस वीडियो के माध्यम से आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इस वीडियो में हमको क्या सीख मिली है और अगली वीडियो किस आधार पर हम आपके लिए सारा यूट्यूब चैनल के माध्यम से हम बनाते रहेंगे और आप लोगों तक आयुर्वेदिक औषधि का लाभ पहुंचाते रहेंगे। आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद।